गंगा जल के 9 अचूक उपाय। अगर आपके ऊपर बहुत ज्यादा कर्ज बढ़ चुका है तो पीतल के लोटे में गंगा जल भरकर घर की उत्तर पूर्व दिशा के कोने में रख दें। लोटे के मुंह को लाल कपड़े से अच्छी तरह बांध दें। इस उपाय से जल्दी ही कर्ज से मुक्ति मिल जाएगी। अगर आप नौकरी संबंधी समस्या से परेशान हैं तो एक पीतल के लोटे में साधारण जल भरकर उसमें गंगा जल की 11 बूंदें और 5 बेलपत्र डालकर लगातार 40 दिन तक शिवलिंग पर अर्पित करें। यह उपाय नौकरी में आ रही अड़चनों को दूर करेगा। अगर आपके या परिवार में किसी के विवाह में बाधा आ रही है तो नहाने के पानी में गंगा जल और चुटकी भर हल्दी मिलाकर लगातार 21 दिन स्नान करने से विवाह में आ रही अड़चन दूर होती है। अगर जीवन में धन संबंधी समस्याएं आ रही हैं, एक पीतल के लोटे में गंगा जल भर लें। इसके बाद उसमें 5 बेलपत्र और 1 कमल का पुष्प डालकर भोलेनाथ को अर्पित करें। ऐसा लगातार 40 दिन करने से घर में सुख संपन्नता आती है, साथ ही धन संबंधी समस्याएं भी दूर हो जाती हैं। गंगा जल में बहुत ही चमत्कारिक गुण होते हैं। गंगा जल को घर में रखने से नेगेटिविटी दूर होती है और बुरी शक्तियां घर के अंदर प्रवेश नहीं कर सकती हैं। शनि ग्रह के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए शनिवार के दिन एक पात्र में पानी लेकर उसमें गंगा जल की कुछ बूंदें डालकर पीपल की जड़ में अर्पित करें। इस उपाय से आपको शनि देव के दोष से छुटकारा मिल जाएगा। यदि आप किसी बीमारी से परेशान हैं या फिर परिवार में कोई सदस्य अक्सर बीमार ही रहता हो, उसे गंगा जल का नियमित सेवन करना चाहिए। पुराणों के अनुसार ऐसा करने से व्यक्ति के रोग दूर होते हैं। साथ ही एक पात्र में गंगा जल भरकर हमेशा घर में रखने से सुख और संपदा भी बनी रहती है। अगर आपके घर में नेगेटिविटी बढ़ गई है और परिवार में हमेशा क्लेश बना रहता है तो प्रतिदिन पूजा के बाद अपने पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव करें। ऐसा करने से घर की सारी नेगेटिविटी दूर होती है और घर में पॉजिटिव एनर्जी का वास होने लगता है। अगर आपकी रात में अचानक नींद खुल जाती है या फिर बुरे सपने आते हैं तो सोने से पहले बिस्तर पर थोड़ा सा गंगा जल का छिड़काव करें। इससे अच्छी नींद आती है और बुरे सपने भी नहीं आएंगे। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल एस्ट्रोलॉजी फैक्ट्स को सब्सक्राइब करें, इसे लाइक और शेयर भी करें। हमारे इस चैनल में और भी बहुत सारी वीडियोस आपको मिलेंगी। धन्यवाद।